पास ओप्पो X8 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप क्लियर वॉइस कैसे एनहांस कर सकते हैं या बैकग्राउंड नॉइज़ रिडक्शन को कैसे ऑन कर सकते हैं। आप ब्लूटूथ पे बात करते हैं, कॉल पे बात करते हैं, तो आपके यहाँ पे बैकग्राउंड रिडक्शन होती है, कोई सी भी बैकग्राउंड नॉइज़ आपको सुनाई देती है, तो प्रॉपर तरीके से सामने वाले की आवाज़ आपको समझ ही नहीं आती है। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको क्लियर वॉइस का ऑप्शन दिख जाता है माइक्रोफ़ोन से, इस पे आप इनेबल करके ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे आपका जितने भी बैकग्राउंड नॉइज़ होती है, आपकी कॉल आ रही होती है, आप बात कर रहे होते हो, तो पीछे से आपके यहाँ पे जैसे कोई भी इंसान जा रहा होगा, गाड़ी जा रही होगी, तो उसकी आवाज़ ज़्यादा आती है और आपकी कम आती है। तो इसको आप यहाँ पे ऑन करेंगे, जैसे कि बंद रहता है ये, यहाँ पे आपको ऑप्शन भी दिख जाते हैं। बंद रहता है तो कुछ आपको इस टाइप से While साउंड you're on a call using your सुनाई देता speaker, है। you can अगर turn आप on इसको यहाँ पे AirVoice. ऑन कर लेंगे तो To आपको कुछ इस outgoing टाइप on a से call using your receiver, साउंड सुनाई देगा, you can सिर्फ़ turn on आपकी आवाज़ यहाँ पे AirVoice सुनाई and देगी। filter out बैकग्राउंड background रिडक्शन noise है, to जितनी record भी your हो रही video in होंगी a वो सारी specific यहाँ पे environment you're हट in. जाती है। तो इस टाइप से यहाँ पे आप क्लियर वॉइस की सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।